अस्सलाम वालेकुम सर, ये ब्लू फिशरी का मेल है स्प्लिटिनो, ठीक है। और ये पार ब्लू स्प्लिटिनो की फ़ीमेल है, ठीक है। ये पेयर बाउंड अभी कर रहा हूँ मैं, ठीक है। ये पेयर अगर आपने लेना है, ये आपके लिए फुल एंड फाइनल 20,000 का हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये लुटिनो रेड आई स्प्लिट ब्लू, और इसके साथ लुटिनो स्प्लिटिनो की फ़ीमेल है विद डीएनए पेयर है, एग्स दिए हुए हैं, ये देख लें, चेक कर लें, ये पेयर है, ये मार्शल एग्स दिए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद सर ये ब्लू फिशरी स्प्लिटिनो का मेल है, ठीक है। और इसके साथ ब्लू पेस्टल स्प्लिटिनो की फ़ीमेल एग्स पे बैठी हुई है, ठीक है। एक ये पेयर है। उसके बाद वायलेट पर्सनाटा और ब्लू पर्सनाटा, ये पेयर है, ठीक है। ये चेक कर लें, एक ये कंफर्म ब्रीडर पेयर है, ये साथ एक चिक भी है इसके, ठीक है। और उसके बाद ये लुटिनो स्प्लेटिनो का पेयर है, कंफर्म ब्रीडर पेयर है, ठीक है। उसके बाद ये लुटिनो रेड टू स्प्लेटिनो का कंफर्म ब्रीडर पेयर है, ठीक है। उसके बाद सर ये ब्लू पेस्टल स्प्लेटिनो की फ़ीमेल है, ये लुटिनो रेड आई का मेल है, और इसके साथ पार ब्लू स्प्लेटिनो की फ़ीमेल है। ये भी ब्रीड करेगी इंशाल्लाह, एगलिंग जल्दी करेगी, इसका भी मेरे पास तीसरा क्लच होगा।